वेलकम बैक टू माय यूट्यूब फैमिली एंड इंस्टाग्राम फैमिली हम जो भी लो दो लो हमारे दायित्व भाई को बतलाओ जो भी लो दो लो। आज हम जा रहे हैं ऐसी यूनिक प्लेस पे। ऑलराइट गाइस, तो जाके जो कुछ भी आपको बताना चाहेंगे वो बताएंगे। एलबी वज्जू भाई और यहाँ पे एलबी जैनमो है और 3 लोग यहाँ पे एक्टिवा पे जा रहे हैं। पबजी लावा वज्जू भाई आज स्क्वाड गए थे, रशर है एक भाई नीचे यहाँ पे हमारे एलबी सोशल यूट्यूब चैनल भाई जरूर देखना। आप बहुत मिस कर रहे हैं सोहेल भाई कर रहे हैं। तकरीबन 50 से 60 लोग आते हैं वो जगह पे। सोहेल हार्ड ड्रॉप है वही वो बहुत हार्ड ड्रॉप है। आप सरप्राइज देंगे हार्ड ड्रॉप है वहाँ पे। రామడుగు స్టేటా స్టేట్ ఉంటా 7 కిలోమీటర్ ఓకే థ్యాంక్ యూ। तो भाई वो अन्ना बोल दिए 7 किलोमीटर में लागत है यहाँ से। हमारे यहाँ पे सोहेल भाई हमारे एलबी स्क्वाड के सोहेल भाई उन प्रो प्लेयर है और उनके स्क्वाड वाइप कर दे खाली 2 स्क्वाड। उनके लिए आज नहीं है हमारे पास, आज उनके लिए स्पेशल वीडियो बना रहे हैं सोहेल भाई के लिए। काफी दिन हो रहा उनके नहीं मिल के काफी दिन हो रहा। तो सोहेल भाई ब्लॉग कैसा भी देखो। It's not if I want to know where you are. Wanna keep you high when the sun is down. The sun is dark. Okay, bro. Oh my God! Finally हम आ चुके हैं रामड़ू प्रोजेक्ट। और 1 किलोमीटर दूर है और 1 किलोमीटर दूर है और यहाँ पे जरा कोल्ड ड्रिंक्स हुए ले लेके निकल जाते हैं। ले लिया ना, सब ले लिया ना, चलो। It's not if I want to know where you are. Wanna keep you high when the sun is down. The sun is dark. Wanna keep you high when the sun. ये तो ट्रेलर है, पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त। जस्ट ये ट्रेलर है बस। ऑन लाइव बेबी। फाइनली यहाँ पे पहुँच चुके हैं। यहाँ पर तो कुप्पा पब्लिक है। पब्लिक है, हाँ जी, फुल पब्लिक। हार्ड ड्रॉप है भाई। गन फाइट होने वाली है यहाँ पे। थर्ड पार्टी करना है अपने को जाने के बाद। थर्ड पार्टी करना है। ला भी ठंडी दिख रही सोहेल भाई। चिकन करना है अपनी से
प्लेन अपने ओ भाई साहब ओ भाई साहब आदमी है नहीं कौन है समझ में नहीं आ रहा है इतने पता ही नहीं चल रहा हाँ पता ही नहीं चला है इतने लोग आते बोल के कौन एक्सपेक्ट भी नहीं करे पेड़ भी नहीं करे यहाँ पे बहुत पब्लिक है 100 RP के आउटफिट हमें दिख रहे बोल तो हमने बुरखा है सीजन 15 सीजन 15 आउटफिट्स 100 RP यहाँ पे मछलियाँ पकड़ रहे फिशिंग यहाँ पे हमारे वाजिद भाई को फिशिंग बहुत पसंद है भाई कतई दे रहे भाई यहाँ पे आ चुके हैं पूरा कच्चा हो गया पछड़ में भी क्या हाल है क्या फुल एंजॉय करने का है जैनोमो फोटो लोगों के दिमाग खराब कर रहे हैं जैन पाके अब जैनोमो को डर लग रहा है वाजिद भाई से पूछेंगे कि वाजिद भाई को कैसा लग रहा है यहाँ पे आके बोलना दिल बोल रहा है लेकिन अपना रहना मोरो चला कहाँ है अब वो तुम हमारे आपको है अबो हुए हम जा रहे बहुत भूख लगी जैनोमो बोल रहे बहुत भूख लग रही बोल रहे ठीक है मैं तो भूखा हूँ यार आप लोगों तो भी नाश्ता करेंगे लेकिन मैं बहुत भूखा हूँ शायद भाई से भूख बर्दाश्त नहीं होती पहले से हाँ सब बर्दाश्त होती लेकिन एक भूख बर्दाश्त नहीं होती नहीं होती ठीक है आप भी हम देखिए भाई लोग आपको ऐसा हाउस बतला रहे हैं वो आप इजी पहचान लेते बतला वो गेम खेलने वाले पहचानते हाँ ठीक है तुम बैक कैमरे से बतलाओ बैक कैमरे से बता दो ये देखिए भाई साहब यहाँ पे इरांगिल 2.0 ने फाउंडेड करने की कोशिश करे बहुत चेंज हुआ यहाँ पे ये है अपना मिल्टा पावर PUBG का मिल्टा पावर है ग्रीन हाउस बोलते हैं ग्रीन हाउस है यहाँ पे ग्रीन हाउस ये पूरी फैक्ट्री है इधर फैक्ट्री अभी तो 2.0 में गन चाहिए यार M416 हाँ बैरल चाहिए मुझे तो बैरल चाहिए बैरल यहाँ पे सोहेल भाई एक डायलॉग मारते थे और है तो कद्दू कुछ नहीं मिला है जाने यहाँ सोहेल भाई रहते एक डायलॉग मारते थे क्या है मारते बोल दे वो भी डुम्मू तू मेरे पीछे जा रहा करे फैक्ट्री ले लो फैक्ट्री ले ले हाँ। फैक्ट्री ले लो मैं स्टेशन जा रहा हूँ सोहेल भाई का डायलॉग है ये ठीक है भाई साहब यहाँ पे बिरयानी का टेस्ट है ना वेज बिरयानी भाई पूरा वेज बिरयानी है चिकन बहुत महंगा होगा किलो 200 किलो 200 चल रहा चिकन इसलिए एक बिरयानी बनाने के लिए लिए हम यहाँ पे बहुत टेस्ट है आप भी देख सकते हैं रेस्टोरेंट स्टाइल अंगार है रेस्टोरेंट अंगार है बोलो आखिरी यार आखिरी खाली केरला स्टाइल में खा रहे हैं हम यहाँ पर केरला स्टाइल पूरा मौस के पत्तों पे इट्स ब्यूटीफुल हेलो भैया देख देख बिरयानी खानेदार का है मालूम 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 अच्छा मैं ऑलरेडी समझा मैं ये इतना वीडियो कॉल नहीं बता दो फोटे बोल के समझा ऑलरेडी पोटिया बोलते करा नहीं रे भैया दुनिया में कोसी अपने इंडिया में कोसी गोली फेमस है तक मालूम ना अरे कोसी गोली रे शुगर की पिछा भी नहीं रुकता
जल्दी। मेरा जाहिद भाई का तो होगा, लेकिन वाजिद भाई तो इसकी मांगी पूरा खत्म करके छोड़ तुम बोल रहे। क्लोज रेंज में आपको ले रहे, क्लोज एनकाउंटर है।